मौसम के शुरू होते ही लोगों के शरीर में कई बीमारियां भी दस्तक देनी शुरू हो जाती हैं। हालांकि सर्दियों के मौसम में लोगों को सर्दी जुकाम से लेकर कफ की समस्या होनी शुरू हो जाती है, जिसके कारण आपकी पूरी नाक लाल सी दिखाई देती है और आप काफी परेशान नजर आते हैं, जिससे निजात पाने के लिए आप ना जाने कितनी महंगी महंगी दवाइयों का सेवन करना शुरू कर देते हैं, लेकिन इससे आपको कोई फायदा नजर नहीं आता। लेकिन आज हम आपको इस वीडियो के जरिए बताएंगे कि आप कैसे कफ से निजात पाने के लिए घरेलू नुस्खों को अपना सकते हैं। आइए जानते हैं उन घरेलू नुस्खों के बारे में। कफ से पाना चाहते हैं निजात, तो आप इसके लिए सबसे पहले नींबू का रस लें, लेकिन आपको सिर्फ 2 चम्मच के बराबर ही नींबू का रस लेना होगा और इसमें 1 चम्मच के बराबर शहद को डाल लें। साथ ही एक दिन में करीबन 2 बार इसका सेवन करें। ऐसा करने से आप कफ की समस्या से राहत पाते हैं, साथ ही आप काफी हद तक सेहतमंद बने रहते हैं। इसके अलावा आप कफ से राहत पाने के लिए नींबू के रस में शहद और काली मिर्च को डालकर इसका एक मिश्रण तैयार करें और इसका सेवन करें। ऐसा करने से आपका कफ चुटकियों में छूमंतर होता है, साथ ही आपको काफी ज्यादा राहत मिलती है, साथ ही आप हेल्दी बने रहते हैं। क्यूर हेल्थ एक्ट से रानी की रिपोर्ट।